हेलो फ्रेंड्स, गाय देख लो पार्ट 2। गाइस, मैं हूं द ग्रेट मोहम्मद अली और आज मैं आया हुआ हूँ मंडी डे 2। सेम मी, सेम स्लैट टी शर्ट एंड अ डिफरेंट डे। और आज डिफरेंट गायें होंगी। तो अभी आई मेट द ग्रेट आर्मी। अच्छा, अली नाम है, ही इज ऑल्सो अली। सो ग्रेट आर्मी इज हियर। और आप बताएं, आपको कैसा लग रहा है मंडी आके? आपके क्या तासुरात है, कैसा फील कर रहे हैं? बहुत अच्छा फील कर रहा हूँ। ऐसी मंडियों में मेरे ख्याल से 1-2 और लगा। जरा सा लाउड बोलिए। मेरे ख्याल से 1-2 और लगा दो ऐसी मंडियों में, तो कहता हूँ एक कम है। 1-2 और लगाएंगे। He is enjoying way too much। और हमारे साथ एक और मेंबर आ चुके हैं और इस तरह मुझे मंडी आके बहुत मजा आया। ये एंडिंग कर दी इन्होंने, अभी व्लॉग स्टार्ट हुआ है। बट ये है कि आप लोग क्या गायें देखने आए हैं, खरीदने आए हैं? परचेज करने आए हैं। वाकई? अच्छा, 99.9% लोग सिर्फ देखने आते हैं। हम वो 0.00001%। Wow, wow, they buying cows. Good stuff, man. Great seeing you guys. Take care. Take care. Allah Hafiz. Hey guys, तो मैं आया हुआ हूँ सुरमा वाला और अभी मैं आपको दिखाऊंगा 6 टांगों वाला बकरा और 3 टांगों वाला बकरा। Only at सुरमा वाला you see all this stuff. और ये है 6 टांगों वाला बकरा और ये देखें। और ये है 3 टांगों वाला बकरा। ये आप देख सकते हैं, इसकी एक टांग नहीं है और इनके पास 2 टांगे एक्स्ट्रा हैं। ये दोनों कुर्बानी के वो नहीं, ये दोनों कुर्बानी के लिए नहीं हो सकते। बट ये एट सुरमा वाला आप आए मंडी तो आपको एट सुरमा वाला यू विल सी देम। और ये आप देखें 6 टांगों वाला बकरा फॉर द फर्स्ट टाइम इन द हिस्ट्री ऑफ द वर्ल्ड। आपको एक दुम्बा भी दिखाऊं। एक दुम्बा भी देख रहे हैं अभी हम। 6 टांगों वाला बकरा और 3 टांगों वाला बकरा। What? मतलब ये क्या, इसको क्या बोलेंगे? ये ब्रीड है ऐसी दुम्बों में, मतलब ये बहुत कम पाई जाती है। ये एक दुम्बों की ब्रीड है जिसके पैर जो होते हैं वो आप देखें, ये देखें, ये बहुत रेयर दुम्बों की ब्रीड होती है जिसके पैर इस तरह होते हैं। चेक करें आप। और जी इधर मिल गया है एक 35 मन का बछड़ा। 35 मन का बछड़ा। ये इस सौराब गोट वाली मंडी पे सिर्फ एक ही है, 1 of 1। तो ये एक ही है इस कलर में पूरी इस मंडी में। और आप देखें माशाल्लाह इसके शॉर्ट्स बनाते हैं। It's lad. Is lad. Is very lad. Is lad. Yeah. Life very lad. We very lad. Jamali gang. We stay lad. और एक और डेवलपमेंट हुई है कि मैं अभी इस 35 मन के बछड़े को चलाने लगा हूँ। चेक करें आप। Pindy boy, pop, pop, pindy boy, pindy boy, pop, pindy boy, pindy boy, pindy boy, pop, pindy boy, pindy boy, pop, pindy boy, pindy boy, pindy boy, pop, pindy boy, pindy boy, pop, pindy boy, pindy boy, pindy boy, pop, pindy boy, pindy boy, pop, pindy boy, pindy boy. और मुझे बहुत अच्छा लग रहा है 35 मन का बछड़ा चला के, जो कि मैं, जिसमें मेरा कोई कमाल नहीं है, इन भाई का है। लेकिन चेक करें क्या नाम है इनका। हाँ, कराची किंग।
बाय द वे ही हैज़ अ नेम, कराची किंग है ये, और बाकी ही इज़ कराची किंग माशाल्लाह। नहीं दैट्स इट, अंदर ये लें। अभी आपको मैं एक बच्चा दिखाता हूँ जो कि खुद चलता है। ये सारा कुछ कमाल हमें सुरमा वाला पे मिले जा रहा है। ये शरीफ से है, ये देखें, ये देखें। ये देखें, ये बुला रहे हैं और ये चल रहा है। That's it. कैसे हैं भाई? और ये देखें, क्या गिनी कहते हैं? ये गेना है, छोटी ब्रीड। ये दोनों छोटी ब्रीड है और इसे गेना कहते हैं। एक का नाम चूच है। चेक करें, दिस इज कॉल्ड गेना। आज डोंट रन गेना, ये गेना ब्रीड है। चेक करें, गेना ब्रीड। दे आर बेसिकली मिजेट्स। चेक दिस। This is Gena breed for you. Gena means midget, small. और मैं हूँ with Mr. Yasir, the owner of सुरमा वाला टेंट। सर अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। सर कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। सर माशाल्लाह आपके पास जितनी तरह की ब्रीड्स हैं और जितने यूनिक और डिफरेंट तरह के कुर्बानी के जानवर हैं, तो कुछ बताएं अपने हमारी ऑडियंस को कि ये आपका क्या मतलब, आपका यूएसपी जो है वो ये है कि यूनिक हमारे पास सब सारे जानवर यूनिक हैं। होना चाहिए। और सर बेसिकली हमारा खुद का शौक़ है, तो हम पर्सनली खुद जाके परचेजिंग करते हैं। ये नहीं है कि हम मतलब वो जानवर ले लें जो बस हमें पसंद आने, हम उन जानवरों की तरफ भी जाते हैं लोगों को पसंद है। और ये है कि इन जानवरों की हम खिदमत ऐसे करते हैं जितनी हम अपनी नहीं रखते, क्योंकि ये जानवर वो चीज़ें खाते हैं जो इंसान मतलब खाता है। जैसे हो गया दूध पीते हैं ये रोज़ का, अब ये चना खाते हैं, ये मकाई खाते हैं, मक्खन है इनका। तो बेसिकली ये इनका जो हैवी वेट होता है ये इन्हीं चीज़ों से होता है। फ़ैट की जितनी भी चीज़ें वो इन्हें मतलब पसंद है। और सही। सबसे ज़्यादा शौक़ की ये बात है कि हम इन्हें जो चीज़ खिलाते हैं पहले खुद टेस्ट करते हैं कि वो चीज़ इनके लिए अच्छा। बेहतर है या नहीं है। जी चेक कर रहे हैं आप, मतलब एट सुरमा वाला थिंग्स आर प्रीटी लैड। और इस तरह सुरमा वाला आके मुझे बहुत मजा आया। इस लैड Is lad. Is lad. Is very lad. Is